नमस्कार साथियों, जय हिंद। आज मैं हूँ कश्मीर के बडगाम डिस्ट्रिक्ट में और मैं हूँ बडगाम रेलवे स्टेशन में। कश्मीर में मैंने 1 दशक से भी अधिक बिताया है और आज मैं कश्मीर से वापस जा रहा हूँ। आया था मैं आज, मैंने सोचा कि आज मैं ट्रेन का सफ़र करूँगा, देखूँ ज़रा कश्मीर की ट्रेन कैसी है। काफ़ी पहले मुझे याद है ट्रकों से लद के ये सारी बोगियाँ और इंजन आया करते थे, बड़े बड़े ट्रकों से लद के। तो आज कुछ ऐसा संयोग हुआ कि मेरी फ़्लाइट कैंसिल हो गई और आज मैं ट्रेन से जाऊंगा बनिहाल तक, फर्दर बनिहाल से फिर जम्मू। तो स्टेशन पे मैं टहल रहा था तो मुझे लगा आप लोगों से शेयर किया जाए और आप लोग भी देखें। हालांकि यहाँ पर लाइन बन चुकी है और शायद इस साल के नवंबर तक ये पूरी रेलवे लाइन जम्मू से कनेक्ट हो जाएगी। ये देखिए कुछ इस तरीके का कि ये रेल है। इसका आगे का अगर हम देखें तो आगे की बनावट इसकी कुछ इस तरीके की है। चलो हटो हटो, ये देखिए बिल्कुल वंदे भारत के जैसी ही शक्ल दी है। और अच्छी बात यह है कि पटरियों का गेज भी वही है जो नॉर्मल ट्रेनों का होता है, जो अपने यहाँ चलती है। सारा का सारा बिजली का काम पूरा हो चुका है और बडगाम स्टेशन पूरे कश्मीर का रेलवे का जो सबसे बड़ा नेटवर्क है, सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। और ये जो कश्मीर का रेलवे नेटवर्क है, आप विश्वास कीजिए सारी ट्रेनें यहीं पर असेंबल हुई हैं। बोगियाँ और पुर्जे सब यहाँ गाड़ियों से लद के आते थे ट्रकों से बाई रोड और फिर यहाँ पर ये असेंबल हुई है। और अब बहुत जल्दी ही शायद नवंबर में ये सारा एरिया जम्मू से कनेक्ट हो जाएगा और सारी ट्रेनें यहाँ आने जाने लगेगी। काफ़ी विकास हुआ है, कोई माने या ना माने। मैं किसी सरकार की प्रशंसा या किसी का विरोध नहीं कर रहा हूँ पर ये सत्य है, बहुत विकास हुआ है। पूरे कश्मीर का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन यही है और शायद यहीं से असेंबलिंग भी हुई थी। मुझे जैसी जानकारी मिली कि इन ट्रेनों की असेंबलिंग यहीं हुई थी, बडगाम में ही। और यहाँ से ट्रेन जाती है बनिहाल तक, छोटे छोटे स्टेशन पे रुकते हुए। लगभग यहाँ से 80 से 90 किलोमीटर की दूरी है बनिहाल की। और फिर बनिहाल से बाई रोड आप जम्मू जा सकते हैं। जम्मू से आगे काफ़ी उधमपुर तक भी ट्रेनें चलती हैं। तो बस उधमपुर और बनिहाल को कनेक्ट करना है और पूरी कश्मीर घाटी रेलवे नेटवर्क से कनेक्ट हो जाएगी। बस यही दिखाना था आपको। अभी टाइम हो रहा है 5:29 और शायद 6:15 से बताया टिकट मिलेगी, जो कि पहली ट्रेन 7 बजे है बडगाम से बनिहाल के लिए। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।